So we have already discussed the different types of floors in the previous class as well. So obviously you all know that what is a roof, obviously. So in your houses you might have seen the roofs as well. So the upper most part of the building, which is generally constructed in the form of a framework so as to give the protection. It might be against the rain or heat or snow. Anyhow, so which is known as the roofs as well. So we have first floor, ground floor, second floor, third floor. So the roofs which cover the uppermost part of a building, you know, is generally known as the roofs. So in roofs we have different types of roofs that exist and different considerations that also takes place. So if I talk about the some requirements of a well-planned roof, so what are the general requirements that you have to consider? So obviously the most important part, that is ki aapka jo roof jo hai wo, it must be durable enough so as to it can act against the adverse effects of the some natural temperatures or the natural phenomena, which may be wind or rain or sun, etc. So आपका रूफ इतना इनफ होना चाहिए सो दैट इट कैन बी सुटेबल फॉर द कंस्ट्रक्शन वर्क एज वेल. सो आपको कोई इश्यूज वगैरह ना हो. सो देन ऑब्वियसली इट शुड बी साउंड इंसुलेटेड एंड हीट इंसुलेटेड. सो आपका फायर सेफ्टी का इसमें सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है रूफ्स में. देन वी हैव द इट शुड बी स्ट्रक्चरली स्टेबल. सो ऑब्वियसली यू हैव टू टेक आउट द डिज़ाइन क्राइटेरिया ऑफ द रूफ एज वेल. सो एटलीस्ट द थिकनेस and at least it can be able to take the loads of the persons or the objects that are being there in the houses. So it should be well drained. Obviously aapka jo pani vagera jo barish ki wajah se pani vagera jo aapka ikattha ho jata hai, so that should be drained off easily. So it should be given a proper slope. So whenever you are living in a house, so you are not able to see the a minute slope in your houses, but in your bathrooms, in your toilets or in your verandas you can see a particular slope have been given so as to drain off the water easily. So obviously the next important part, that is the waterproofing arrangement. So obviously aapka jo roofs hai usme dampness create nahi honi chahiye, ceiling nahi aaye, so aapki ceiling na aaye. So you have to टेक दी कंसिडरेशन. सो आपका इतना इनफ होना चाहिए ताकि उसमें वाटर प्रूफिंग आपका अरेंजमेंट रहे उसमें रूप्स में. नाउ वी हैव दी सम डिफरेंट टाइप्स ऑफ रूप्स दैट एग्जिस्ट इन बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन. सो दीज आर जनरली क्लासिफाइड इन टू थ्री कैटेगरीज. सो फर्स्ट वी हैव दी पिच्ड रूफ. सो बाई पिच्ड रूफ यू जस्ट हैव टू रिमेंबर कि दैट इज द स्लोपिंग रूफ. ओके, so in the roofs where sloping has been given, so these are known as the pitched roof. So next we have the flat roofs. So by name you can call it as the flats. The the roofs are considered as the flat. So in that case the roofs are flat as well. So aapke jo normal jo offices vagera jo hote hain, so aapko flat roof se hi aap banaye jate hain. Then we have the curved roofs. So curved roofs, in curved roofs some curves have been given so as to get in the account. So it depends on the type of area that you are considering. So we will discuss it one by one and with the example as well. So first we have the pitched roof. So obviously that I have already told you ki aapka ye jo pitched roof jo hota hai wo aapka sloping roof rehta hai. So you can see here, if I consider this as a building, you can see here, so the slopes have been given at the uppermost part here. So if I remove this slope and just construct a leveled roof here, then you can call it as the flat roof. so in we have some technical terms that are related in the pitched roof as well. So we will define it one by one and I will tell you that where does it exist in the buildings as well. So first we have the barge board. So barge boards, you can see here, see this is a barge board. So these are the wooden planks or the wooden boards which are to be fixed on the gable end of the roof. So this is the gable. So this is the end part of the aapka jo roof ka jo rehta hai. So side mein se aapka jo ye triangle shape jo aapka dikhta hai, this is the
गेबल। सो दिस इज द बार्ज बोर्ड, जो आपका अपर साइड जो लगाया जा रहा है, अ पर्टिकुलर बोर्ड, ठीक है, नॉट द फ्रेमवर्क। सो फ्रेमवर्क इज अ डिफरेंट थिंग, बट आपका एक बोर्ड लगाया जाता है, सो आई टू कवर इट। सो दिस इज द बार्ज बोर्ड एंड द गेबल इज हेयर। देन वी हैव द बैटन्स। सो वॉट इज अ बैटन? सो बैटन्स आर द थिन स्ट्रिप्स ऑफ वुड विच आर फिक्स्ड ऑन राफ्टर्स और सीलिंग टू सपोर्ट द रूफ सीलिंग। सो इफ आई शो यू वेयर डज इट एग्जिस्ट, सो दिस इज द बैटन। तो आपके जो वुडन के जो ब्लॉक्स लगाए जाते हैं, सो आपका साइड में से वो ब्लॉक्स आपके दिखाई देते हैं बाहर से, सो दीज आर नोन एज दी बैटन्स। नेक्स्ट वी हैव दी क्लीट्स। सो क्लीट्स आर जनरली नोन एज दी स्मॉल ब्लॉक्स ऑफ वुड विच आर फिक्स्ड ऑन ट्रस। एंड नाउ व्हाट इज अ ट्रस? सो ट्रस आपको क्या रहता है कि आपने कभी एक एक फ्रेम देखा होगा ट्राइंगुलर शेप में, जहाँ पे नॉर्मली आपने कई डॉम्स वगैरह देखे होंगे, या कोई एक आपने कोई मॉल देखा होगा, तो उसमें क्या रहते हैं आपके ट्राइंगल्स में आपकी जो कंस्ट्रक्शन की जाती है विद द हेल्प ऑफ द रेनफोर्समेंट और द एल्यूमिनियम। सो दीज आर नोन एज द ट्रस। सो नाउ वी हैव द क्लीट। सो क्लीट्स आप क्या रहते हैं, आपका स्मॉल ब्लॉक्स लगाए जाते हैं वुड के, सो जो ट्रस के ऊपर फिक्स किए जाते हैं, ठीक है, ताकि वो स्लाइडिंग से बचा सके। सो हाउ डज इट लुक लाइक? सो इन क्लीट्स यू कैन सी हियर, सो दिस इज द क्लीट। सो आपको यहाँ पे क्लीट मेंशन किया गया है, ताकि आपका आपका जो पुर्लिन जो है, अब पुर्लिन क्या चीज है? पुर्लिन आपका ये स्लांटिंग आपका जो एरिया है, सो दिस इज द पुर्लिन। सो पुर्लिन का आप कह रहे हैं कि यहाँ से स्लाइड आउट ना हो जाए, सो यू हैव टू यूज द क्लीट हियर, यू हैव टू स्टॉप इट। नाउ वी हैव द नेक्स्ट इज ड्रैगन बीम। सो ड्रैगन बीम इज नथिंग बट इट इज जस्ट अ सपोर्ट। सो यू कैन कंस्ट्रक्ट विद अ डायगनल पीस ऑफ वुड। सो इफ आई शो यू विद द हेल्प ऑफ इमेज, सो लेट मी जस्ट शो यू दैट हाउ डज इट लुक लाइक। सो यू कैन सी हेयर, सो दिस इज द ड्रैगन बीम। सो ड्रैगन बीम यू कैन सी हेयर। तो आपका जो सपोर्ट दिया जाता है, एक डायगनली एक वुड लगाया जाता है, ताकि आपका जो ये पूरा जो स्ट्रक्चर है, ये आपका डिसइंक्रीट इंटीग्रेट ना हो और ये निकले नहीं। सो इट इट जस्ट एक्ट एज अ सपोर्ट फॉर दी ट्रस। सो यस, सो नेक्स्ट वी हैव द ईव्स। सो व्हाट इज अ ईव? सो इट इज जनरली द लोअर एज ऑफ अ रूफ विच आर रेस्टिंग अपॉन और प्रोजेक्टिंग बियॉन्ड द सपोर्टिंग वॉल्स। सो वेयर आई विल शो यू दैट वट इज अ ईव। सो यू कैन सी हियर, सो दिस इज द ईव बोर्ड। सो आपका जो लास्ट में जो कॉर्नर का जो पार्ट रहता है, दैट इज द ईव। सो दिस इज वन ईव, दिस इज द सेकेंड ईव, ठीक है। नेक्स्ट वी हैव द गेबल्स। सो गेबल्स दिस इज जनरली द ट्राइंगुलर अपर पार्ट ऑफ अ बोर्ड। सो यू आई ऑलरेडी शोड यू दिस इज द ट्राइंगुलर पार्ट, यू कैन कॉल इट एज द गेबल्स। नेक्स्ट वी हैव द हिप्स। सो हिप दिस इज जनरली द एंगल विच आर फॉर्म एट द इंटरसेक्शन ऑफ टू रूफ स्लैब। सो इज यू कैन सी हियर, सो दिस इज द हिप राफ्टर। सो दिस इज द आपका जो टू एंगल जो बन रहे हैं, वहां पे एक एंगल पोर्शन आपको जो बनता है, दैट इज द आपका रहेगा हिप। सो नेक्स्ट वी हैव द पिच। सो पिच यू कैन सी, इट इज नॉट शोन इन दिस फिगर, सो यू कैन सी हियर, सो दिस इज द पिच। सो आपका एक ये पार्ट हो गया और एक नेक्स्ट पार्ट हो गया। सो ये जो आपका जो एक ये प्रिंसिपल राफ्ट, ये आपका जो स्पैन जो है, ये एक पूरी टोटल बीम का जो स्पैन है आपका, सो इस स्पैन का, और ये आपका जो एंगुलर पोर्शन यहाँ जो बन रहा है, सो ये आपका जो गैप है, दिस इज नोन एज द पिच, दिस इज नोन एज द पिच। सो यू हैव टू रिमेंबर दिस वन एज। नाउ वी हैव द पुरलिंस। सो पुरलिंस दीज आर जनरली द वुडन पीसेज विच आर प्लेस्ड हॉरिजॉन्टली ऑन द प्रिंसिपल राफ्टर टू कैरी द कॉमन राफ्टर विच आर नोन एज द पुरलिन। सो यू कैन सी हियर, दिस इज द पुरलिन, दिस इज द पुरलिन। सो ये आपका इनर पार्ट रहता है पुरलिन का। प्रिंसिपल राफ्टर क्या रहेगा? ये आपके पुरलिन के नीचे जो सपोर्ट दिया जाता है, दैट इज द प्रिंसिपल राफ्टर। देन वी हैव द कॉमन राफ्टर। सो कॉमन राफ्टर आपका जो वुडन पार्ट के नीचे जो आपका जो कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, दैट इज द कॉमन राफ्टर। सो वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ राफ्टर विच आर बींग यूज। सो इफ वी आर कंसीडर द राफ्टर, सो दीज आर द पीसेज ऑफ टिम्बर विच एक्सटेंड फ्रॉम द काफ टू द पिच। सो यू कैन सी हियर, सो कॉमन राफ्टर्स, हिप राफ्टर्स, जैक राफ्टर्स, प्रिंसिपल राफ्टर्स। सो
you can see the jack rafter here. So this is the jack rafter, this is the hip rafter, this is the common rafter. Okay, so you can see here. So these are being constructed here. Next we have the valley. So this is the valley part. So so what is a valley? So when two roof surfaces meet together and form an internal angle, these are known as the valley. Next we have the ridge. So ridge line, this is here. So this is the ridge line. So this is the common line that we have to use. So the upper part, जो आपका जो रहता है, जहाँ पे आपका एक दोनों slopes आपके एक साथ मिलेंगे, so आपका upper part जो रहेगा, that is the ridge line. So if I show you with an image, so you can see here. So yes, so you can see here. So this is the ridge board. So आपका ये जो upper part जो रहता है, this is the ridge board. So this is the रिच. सो दिस इज आपका जो जो आपके दोनों स्लोप जो आपके एक पॉइंट पे जाके मिलेंगे, दिस इज द रिच. यू हैव टू रिमेंबर दिस. सो दिस इज द पुरलिन, दिस इज द पुरलिन, दिस इज द राफ्टर, मेन राफ्टर जो आपका रहेगा. एंड वी हैव बैटन्स, बैटन्स, दिस इज अ सीलिंग, दिस इज अ वॉल प्लेट. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस. सो इफ आई शो यू विद एन अनदर थिंग, यू कैन सी हियर, ये आपका एक कंसिडरेशन है. तो आपका एक पूरा पूरा रूफ का ये स्लोपिंग रूफ है, दिस इज द ओनली द पिच रूफ. सो पिच रूफ का ये पूरा consideration है. So you can see here, ये आपकी पुरलिन है. So you can see this is a पुरलिन. Okay. Next we have the ridge. So ये आपके ridge यहाँ पे connectivity यहाँ पे हो रही है. So this is the ridge we have. Then we have the valley. You can see here. This is the common rafter. Okay. This is the jack rafter. You can see here. ये gable आपका ये रहा यहाँ पे जो रहेगा right side में. You can see here. Okay. This is the hip rafter. So you have to remember these things. Next we have the span. So obviously जो आपका हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जो रहेगा आपका इंटरनल फेसिस जो बॉल्स का, सो दिस इज द स्पैन. सो आपके जो इंटरनल फेसिस जो बॉल्स के हैं उसके बीच में जितना आपका डिस्टेंस रहेगा, दैट इज द स्पैन. सो ऑब्वियसली नेक्स्ट वी हैव द वर्ज. सो वर्ज इज द एज ऑफ अ गेबल रनिंग बिटवीन द कर्व्स एंड रिज इज नोन एज द वर्ज. सो व्हाट इज अ वर्ज? सो वेयर इफ आई शो यू दैट हाउ द वर्ज इज लुक लाइक, सो लेट मी जस्ट शो यू. Yes, you can see here. So this is the verge. So ये आपका verge रहेगा. So you have to remember this one. So you can see the image here. So all the components of roof components are seen here. So you can able to understand easily. So next we have discussed about the verge, valleys, then a wall plate. So obviously wall plate are nothing. These are the long wooden members. So you have to remember this. So if I show you that how the wall plate look like, so you can see here. So you can see this image and you can get the fact that you will be able to understand. So this is the purlin. Ye aapka jo purlin rahega, this is the purlin. Ye aapka ridge board ho gaya, ye aapka rafter ho gaya. So this is the collar itself or this is the wall plate. So you have to remember this. Now we have seen the some components of pitched roof. So now we have some types of pitched roofs as well. So in pitched roof we have three types of roofs that exist. So first we have the single roof, then we have a double roof, or you can call it as a purlin roof, then we have the trust roof. So in single roof, so in this type of roofs aapka jo common rafter jo rehta hai wo aapka ek slope mein provide kiya jayega without any intermediates सपोर्ट. सो किसी बिना किसी सपोर्ट के आपको एक स्लोप दे दिया जाएगा. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस वन. सो नाउ इन सिंगल रूफ वी हैव सम वैरायटीज एज वेल. सो फ्रॉम लीन टू रूफ, कपल रूफ, कपल क्लोज रूफ एंड कॉलोबिक रूफ. सो यू जस्ट हैव टू रिमेंबर दीज फॉर वैरायटीज. यू डू नॉट हैव टू गो इन डिटेल. सो यू जस्ट हैव टू रिमेंबर इट. नेक्स्ट वी हैव द लीन टू रूफ. सो लीन टू रूफ इज it is generally the simplest form of pitched roof. So it is also the part of a pitched roof or sloping roof. So also it is also known as the pent roof or axial roof. So you have to remember this one. So in this type of roof, one wall is carried up sufficiently higher than the other given, that is given as the axial slope. You can see here, ये आपकी एक wall है और एक wall के साथ भी यहाँ पर एक roof construct किया जाएगा. So this is the आपका lean to roof. This is known as the lean to roof. So you have to remember. So in lean to roof, the maximum span that you can give in this case is the 2.4 meter. So
ये आपका जो स्पैन जो रहेगा वॉल से लेकर आपका नेक्स्ट आपका जो कॉलम यहाँ पे रहेगा, और जो नेक्स्ट जो आपकी वरांडा वॉल जो रहेगी दैट विल बी योर 2.4 मीटर. सो दिस इज द मैक्सिमम स्पैन. ओके, देन वी हैव द कपल रूफ. सो ऑब्वियसली यू कैन गेट द आइडिया विद द हेल्प ऑफ द कपल. दैट मीन्स द वी हैव द टू रूफ ऑन अ वन बेसिस. सो यू कैन सी हियर, एक आपके नीचे एक यहाँ पे एक स्लोपिंग रूफ यहाँ पे एक है, एंड इसके ऊपर एक और यहाँ पे एक रूफ लगाई गई है. सो दिस इज द कपल रूफ. सो इन दैट केस आपका एक सिंगल रूफ यहाँ पे कंस्ट्रक्ट रहेगी, देन इसके ऊपर एक रूफ कवरिंग लगा दी जाएगी, सो दैट यू कैन गिव एट इट अदर एंड एग्जैक्ट डिजाइन. सो इट इज मोर अबाउट सुटेबल इन द कंस्ट्रक्शन फेज. सो इट मेक्स अ गुड अपीयरेंस एज वेल. नाउ द मैक्सिमम स्पैन जो इसका रहेगा कपल रूफ का दैट विल बी 3.6 मीटर. नाउ वी हैव द कपल क्लोज रूफ. सो इन दिस केस आपका जो टाई बीम जो रहेगा, सो टाई बीम क्या रहता है कि आपकी जो दो स्लोपिंग जो रूफ है उसको जो कनेक्ट करती है दैट इज द टाई बीम. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस वन एज वेल. सो आपका इसमें जो स्पैन जो रहेगा वन वॉल टू अनदर वॉल दैट विल बी योर 4.2 मीटर. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस वन एज वेल. सो नेक्स्ट वी हैव द कलर बीम रूफ. सो कलर बीम रूफ और यू कैन कॉल इट द कॉलर बीम रूफ. सो इन दैट केस जो आपका टाई बीम जो रहता है वो आपका पहले यहाँ पे टाई बीम यहाँ पे लोअर पार्ट में था, बट ये टाई बीम आपका थोड़ा सा ऊपर चला गया. सो दिस इज नोन एज द कॉलर बीम रूफ. सो मैक्सिमम स्पैन जो आपका इस पे रहेगा दैट विल बी 4.8 मीटर्स. सो ऑब्वियसली यू कैन सी हियर आपका जितना अपर पार्ट जो रहेगा आपका कॉलर जितना अपर है उतना आपका स्पैन बढ़ रहा है. तो यू कैन सी हियर कॉलर बीम रूफ में आपका स्पैन ज्यादा है एज कंपेयर टू द अदर बीम्स, बिकॉज आपके अदर बीम्स में कॉलर्स आर नहीं थे. ठीक है, यहाँ पे कॉलर नहीं था, यहाँ पे कॉलर नहीं था, बट वी हैव शिफ्टेड द कॉलर फ्रॉम लोअर टू अपर. सो इन दैट केस आपका जो है स्पैन है दैट एक्सटेंडेड. नेक्स्ट वी हैव द डबल ऑफ पोर्टलिन. सो यू कैन सी हियर इन दिस केस व्हेन द स्पैन एक्सीड्स द 2.4 मीटर स्पैन, सो यू हैव टू रिमेंबर द एंड द राफ्टर बिकम्स अनइकोनॉमिकल. इन दैट केस यू हैव टू रिड्यूस द साइज ऑफ राफ्टर्स और द इंटरमीडिएट सपोर्ट्स. सो दीज आर नोन एज द पुर्लिंस. सो इन दैट केस दिस इज सिमिलर टू द सिंगल पुर्लिन यू कैन सी हेयर. सो दीज आर द डबल रूफ और द डबल पुर्लिन हैव बीन डिजाइंड हेयर. सो यू कैन सी हेयर. सो दीज आर इकोनॉमिकली एंड अडोप्टेड व्हेन द रूफ स्पैन इज अप टू 4.8 मीटर. सो इन अबव इज इज ऑल्सो नेसेसरी, दिस इज ऑल्सो द सेम थिंग. सो यू कैन हैव टू रिमेंबर. नाउ वी हैव द ट्रस्ट रूफ. सो वट इज ट्रस्ट रूफ. सो ऑब्वियसली यू हैव टू रिमेंबर. सो इफ आई सी हियर, सो दिस इज द ट्रस. सो नाउ वट इज अ ट्रस और स्ट्रट. सो ट्रस आपका जो रहता है कि आपने कई बार मॉल्स वगैरह में आपने देखा होगा कि मॉल्स में इस तरह के आपके एंटेंगल्ड और एंगल के हिसाब से आपके कनेक्टिविटी दी जाती है. सो दीज आर नोन एज दी ट्रस. सो ये कंप्लीट जो फिनोमेना जिसको हम बोलते हैं, कंप्लीट जो इसको कंप्लीट जो आपका फ्रेम जिसको बोलते हैं, दैट फ्रेम इज नोन एज दी ट्रस. और वट इज अ स्ट्रट. स्ट्रट क्या रहता है, जो आपका एक स्लोप को एक आपके रूफ को और किंग पोस्ट जो रूफ है जो आपका इंटरमीडिएट जो आपका जो लाइन जो है या रिज लाइन जिसको हम बोलते हैं उससे जो कनेक्ट करता है दैट इज द स्ट्रट. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस इज अ स्ट्रट एंड दिस इज द होल फ्रेमवर्क इज नोन एज द ट्रस. सो यू हैव टू जस्ट रिमेंबर इन ट्रस्ट रूफ इन सिलेबस वी हैव द किंग पोस्ट एंड द क्वीन पोस्ट ट्रस. सो यू जस्ट हैव टू रिमेंबर द किंग पोस्ट एंड द क्वीन पोस्ट ट्रस. सो फॉर इफ वी आर कंस्ट्रक्टिंग द वुडन ट्रस, इफ वी आर कंस्ट्रक्टिंग द वुडन ट्रस और द वुडन फ्रेम, सो यू हैव टू रिमेंबर कि जो स्पेसिंग आपकी जो रहेगी दैट विल बी 3 मीटर. सो यू कैन सी हेयर. सो आपका जो 3 मीटर की स्पेसिंग से ज्यादा आप वहां पर नहीं कर सकते हैं. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस वन. सो Now we have the some types of truss roofs that king post, queen post, mansard, truncated, belfast, steel trusses, composite trusses. But in our syllabus, we have the king post truss and
queen posters. So we will discuss one by one, queen, king post and the queen post. So in king posters, the central post, which are known as the king post, so this is the central post. So ये post आपका central post है, इसमें आपका connectivity रहेगी. So in this case आपको जो support जो मिलेगा वो आपका tie beam से मिलेगा. So ये आपकी, this is the tie beam. So this is known as the tie beam. So we have already discussed. If I see here, if I tell you by this example, so यहाँ पे कोई आपका यहाँ पे कोई भी connectivity नहीं थी यहाँ पे, but when I create a connectivity here, so this is the king posters, and with this king posters, the two struts are connected. So you can see there. So in the similar case, you can see the image as well. So ये आपका tie beam हो गया. This is the king post and these are the struts. So this is known as the king post truss. So जो आपका roof जो रहता है in king posters में, आपकी जो roof का जो span जो रहेगा, that will be 5 to 8 meters. So you have to remember, आपका जो king post जो truss रहता है, उसमें जो आपकी जो roof की जो span रहती है, that will be 5 to 8 meters. Next we have the queen post truss. So this type of truss is different from the king post truss. In these, we have two vertical members which are known as the queen post. So you can see here. यहाँ पे आप कह रहा है कि यहाँ पे आपकी दो वर्टिकल मेंबर्स है. सो आपकी जो रिज लाइन जो ये यहाँ पे यहाँ से कनेक्टेड नहीं है ये, ठीक है. सो दीज आर नॉट कनेक्टेड फ्रॉम हेयर, दीज आर कनेक्टेड फ्रॉम दी हेयर एज वेल. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस वन. सो द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दैट एग्जिस्ट इन द क्वीन पोस्ट एंड द किंग पोस्ट ट्रस इज दैट यू हैव टू रिमेंबर द डिफरेंसेस बिटवीन द किंग पोस्ट एंड द क्वीन पोस्ट. सो now in queen post truss, the maximum span or the roof span that exists is the 8 to 12 meters. So you can see here, आपका जो queen post जो truss है वो आपका ज्यादा span में आप बना सकते हो as compared to queen post truss. So you have to remember this one as well. So if I show you with another example that how does the queen post and king post look like. So I have got an image. Okay, so you can see here. So this is the difference between the king post roof truss or the queen post roof truss. You can see here in king post, we have to use the king post here vertically, and with the help of this, we have to make the connected slopes here. So ये आपका एक roof है, ये आपका दूसरा roof है. तो जो sloping roof आपकी जो है, ये आपकी इन दोनों से connected है. But in queen post में क्या रहेगा कि आपका ये जो center walls में जो आपका जो connectivity है, that will not be here. So you have to connect the strut with the queen post. So you have to just make a rectangle here, so that it makes a particular strength here, or it makes the roof durable. So the queen post truss is difficult to construct because you have to take the many dimensions here, so it is not able to construct. So a particular designing phase or an architecture can design it on a particular manner, but in king post truss aapka easily aapka construct ho jata hai. So you can construct it by the manual review as well. So if I consider the differences between king post and roof truss, so first in king post roof truss, a king post has a central vertical post which is used as in architectural or bridge. So you can see here. So if I consider this is the bridge, aapka center mein aapka ye ek central vertical post use hota hai, theek hai. So you have to remember. So in queen post truss, the queen post is defined as the upraised roof supporting using two vertical tie posts. So in king post truss we have just use one vertical tie post, but in queen post we have to use the two vertical tie post, and which is between the tie beam and the rafters. So you can see here. So this is the tie beam, okay, and this is the struts we have. So you have to use it between the rafter. So this is the rafter. So we have already discussed about it. Now we have the some components of king post
roof truss in as well as the queen post. So in king post roof truss, we have tie beam, two inclined rafter, two struts, and king post. But in queen post, we have many components. So you have to consider many components while designing these type of roof truss. So we have two queen, two piece struts, tie beam, standing sills, purlin. तो स्ट्रेनिंग सील्स आपका ये जो आपका जो एक गैप यहाँ पे जो रह जाता है, दिस इज द स्ट्रेनिंग सील। और स्ट्रेनिंग बीम क्या रहेगा, जहां पे आपके सबसे ज्यादा जो लोड आपका जो आ रहा है आपका पूरी रूफ का, दिस इज नोन एज दी स्ट्रेनिंग बीम। सो नेक्स्ट वी हैव दी किंग पोस्ट ट्रस, आपका जो रहता है कि दैट इज द स्पैन, वी हैव ऑल डिस्कस कि आपकी जो स्पैन की जो लेंथ होती है आपकी किंग पोस्ट में 5 to 8 meters होती है, बट आपका क्वीन पोस्ट जो रहता है आपकी जो लेंथ जो रहती है आपकी 8 से 12 meters का रहता है। सो यू हैव टू रिमेम्बर दिस वन। ऑब्वियसली किंग पोस्ट में वन वर्टिकल पोस्ट क्या रहता है जिसको हम किंग पोस्ट बोलते हैं, बट आपका क्वीन पोस्ट में दो वर्टिकल पोस्ट होते हैं जिसको हम बोलते हैं क्वीन पोस्ट। देन वी हैव द स्टेनिंग बीम, स्टेनिंग सील आर नॉट नेसेसरी इन किंग पोस्ट, बट स्टेनिंग बीम इज नेसेसरी एंड स्टेनिंग सील इज ऑल्सो नेसेसरी सो दैट यू कैन मेक इट इन अ स्टेबल पोजिशन। एंड वी हैव द किंग पोस्ट कनेक्ट विद प्रिंसिपल राफ्टर ऑब्वियसली, बट इट इज बट क्वीन पोस्ट पे क्या रहता है आपका प्रिंसिपल राफ्ट से भी कनेक्ट रहेगा, स्ट्रट्स भी रहेंगे, स्टेनिंग बीम भी रहेगा, स्टेनिंग सील भी रहेगा और टाइम बीम रहेगा। तो इसमें आपके डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट ज्यादा रहते हैं इस केस में।